Very good evening to all. I welcome you all on training course on Python. I'm going to teach you about starting from basic Python, like how to, like the basic program, how to print hello world, then small calculations, integer, float, then list, tuples, then how to create objects, class, and we'll see n number of programs, starting from sum of digits, reverse of digits, then how to show the output of Armstrong number and even odd. There are so many programs, around 50 programs we are going to see, more than 50 programs in basics we are going to see. Later on, in the second module, we are going to move for the database creation. In database creation, we have several platforms for database. Like MySQL is there, Apache is there. I'm going to use MySQL. It is very much user friendly, and I have implemented all my work on MySQL only. So we are going to see how to create database on MySQL. Python में program लिखेंगे और data जो होगा MySQL पे upload होगा और vice versa भी कर सकते हैं उसमें. उसमें हम लोग दो तीन projects करेंगे. उस प्रोजेक्ट में हम लोग किराना स्टोर, एक किराना स्टोर है, उसको एक एप्लीकेशन डिजाइन करके चाहिए, जिस एप्लीकेशन में वो सारे आइटम्स जो रहेगा, वो आइटम जो रहेगा उसके अंदर स्टोर रहेगा. तो स्टोर करने का एक प्रोग्राम रहेगा हमारा. दूसरा रहेगा उसके अंदर कि बिलिंग कैसे करना है, और बिलिंग करने के बाद उसका बिलिंग का प्रिंट आउट निकाल के बिल कैलकुलेशन होगा पूरा, और वो प्रिंट आउट कस्टमर को मिल जाएगा. और जैसे ही वो बिल कैलकुलेट होगा, उस टाइम में वो आइटम भी जो होगा, वो जो ट्रेनिंग डेटाबेस रहेगा हमारा, उसमें से सब्सट्रैक्ट होता जाएगा. और बाद में जो यूजर है, सॉरी, जो किराना स्टोर का जिसके पास उसकी अथॉरिटी होगी, वो उसमें आइटम भी ऐड कर सकता है. तो इस टाइप का एक किराना स्टोर का प्रोजेक्ट करेंगे, और ऐसे ही एक दो प्रोजेक्ट्स और करेंगे हम लोग. थर्ड मॉड्यूल में हम लोग GUI क्रिएशन सीखने वाले हैं, सीखेंगे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जिसमें कि हम लोग ये सीखने वाले हैं कि टिक इंटर करके एक लाइब्रेरी है, जिसमें हम लोग GUI क्रिएट करेंगे. वो मैं आपको थोड़ा सा अभी बता दूंगा, बाद में आगे जाके हम लोग डिटेल में करने वाले हैं. और फिर लास्ट में हम लोग NumPy भी देखेंगे, और छोटे छोटे जो लाइब्रेरी सपोर्ट करता है पाइथन, उसके में भी हम लोग ब्रीफ में देखेंगे हम लोग. सो इस वजह से पूरा ये कोर्स है. So I guess all of you have already joined. So let's start with this. So once again, I welcome you all in training course on Python. First of all, let me know whether this. So I'll directly start with it. First of all, what is Python? So it's a simple, easy to learn, powerful, high-level programming language. What is the meaning of that? Python, it's simple, it's easy to learn and powerful high level programming language. What is the meaning of high level programming language? High level programming language means if I'm writing some code, it is easy to understand by us. Like if I say print hello world, you will understand that it is an output function which is indicating to print something. So the code itself indicate what it is going to do, what it has, it is performing. Python is an interpreted scripting language. What is the meaning of this? First of all, any one of you can tell me what is interpreter and compiler? किसी को मालूम है interpreter and compiler क्या होता है? मैं बता देता हूँ. Interpreter क्या करता है? Line by line कोड को execute करता है, ठीक है? और compiler क्या करता है? पूरा page by page कोड को execute करता है. मतलब क्या कि जब हम लोग run करेंगे उसको प्रोग्राम को, तो वो एक एक लाइन को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा, और जो कंपाइलर होगा वो उसको पूरा प्रोग्राम को एट ए टाइम कन्वर्ट करता है मशीन लैंग्वेज में. सो बेसिकली पाइथन जो है इंटरप्रेटेड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है. किसने इन्वेंट किया था इसको? सो द नेम ऑफ दैट साइंटिस्ट इज GUIDO, ग्यूडो वैन रसम, इज नोन एज द फाउंडर ऑफ पाइथन प्रोग्रामिंग. So again, Python is a general purpose, dynamic, high level and interpreted programming language.
It is simple and easy to learn and provides lots of high-level data structures. Python is easy to learn, yet powerful and versatile scripting language, which makes it attractive for application development. We don't need to use data types to declare variable because it is dynamic. अभी dynamic का मतलब क्या है कि अगर मैंने Python में a is equal to 10 declare किया तो by default वो उसको as a integer ले लेगा. हमें specifically उसको int करके declare करने की जरूरत नहीं है. ठीक है? So अगर मैंने a is equal to 10.8 लिया तो समझ जाएगा कि एक float value. ठीक है? So that is one of the advantage of Python. So Python history and versions. So its foundation was laid in 1980s only. The implementation of Python was started in December 1989 by Guido van Rossum in Netherlands. It was first released on 20th February 1991. अगर कोई आपसे पूछता है कि Python कब स्टार्ट हुआ था तो आपने ये डेट बतानी है 20th February 1991 मतलब आज से 30 साल पहले. ठीक है? अभी हम लोग जो वर्जन यूज कर रहे हैं वो 3.8.9 वर्जन है पाइथन का. पाइथन फीचर्स, देयर आर पाइथन प्रोवाइड्स लॉट्स ऑफ फीचर्स दैट आर लिस्टेड बिलो. बहुत सारे फीचर्स है. एक है इजी टू लर्न एंड यूज, मींस व्हाट, इट इज इजी टू अंडरस्टैंड, यूजर फ्रेंडली है. एक्सप्रेसिव लैंग्वेज is more expressive, means it is more understandable and readable. Third feature kya hai? Interpreted language. Python is an interpreted language, that is interpreter executes the code line by line at a time. This makes debugging easy and thus suitable for beginners. Matlab kya hota hai ki wo line by line execute karta hai, to isse usko error finding and usko troubleshooting jo hoti hai wo easy hoti hai iske andar. तो जो बिगनर्स होते हैं जिन्होंने प्रोग्रामिंग रिसेंटली स्टार्ट किया हुआ है वो भी इजीली प्रोग्रामिंग इसके अंदर कर सकते हैं, और अगर कुछ एरर भी आया तो भी इजीली फाइंड हो जाता है और उसका ट्रबल शूट भी इजीली हो जाता है. फ्री एंड ओपन सोर्स, दैट इज द बिगेस्ट एडवांटेज. अभी अगर मैं आपको बताता हूँ एक कोई सॉफ्टवेयर है या कोई लैंग्वेज है जो कि बहुत ही ईजी है, बट उसके लिए आपको पे करना है, और वैसा ही दूसरा एक कोई लैंग्वेज है इसमें कि वो आपने गूगल किया, उसको डाउनलोड किया और उसमें कोडिंग की, तो फ्री वाला आप प्रीफर करोगे कि पेड वाला प्रीफर करोगे? फ्री वाला तो पाइथन जो है उसका सबसे बड़ा एडवांटेज है कि वो फ्रीली अवेलेबल है. ठीक है? द बिगेस्ट एडवांटेज ऑफ पाइथन इज दिस वन, दैट इज लार्ज स्टैंडर्ड लाइब्रेरीज. इसके अंदर बहुत सारे लाइब्रेरीज अवेलेबल है. अभी मैं आपको एक शो करता हूँ, इसके अंदर आईडी आएगा नेक्स्ट, लेकिन मैं जो मैं खुद यूज कर रहा हूँ थॉनी यूज करता हूँ, तो थॉनी के अंदर दिखाता हूँ मैं आपको. आई शो यू. हम लोग आगे जाके, अभी नहीं, अभी तो हम लोग टर्मिनल विंडो पे ही करने वाले हैं, पाइथन के टर्मिनल विंडो पे. बाद में स्पेसिफिक आईडी जब यूज करना करेंगे हम लोग थॉनी यूज करेंगे. तो जैसे कि एक ये आईडी, वैसे बहुत सारे आईडी है पाइथन के लिए, तो इसमें आप जैसे कि टूल में गया मैं मैनेज पैकेजेस, तो आपको कौन सा एप्लीकेशन करना है उसके लिए अलग अलग लाइब्रेरी अवेलेबल है. तो ये जैसे कि आप देख सकते हो उसके अंदर इतना सारी लाइब्रेरी अवेलेबल. सपोज मैं नमपाई लेता हूँ यहाँ पे, तो नमपाई किया, अगर वो इंस्टॉल नहीं होता तो इसके अंदर आता था इंस्टॉल करके ऑप्शन. मैंने इंस्टॉल पे क्लिक किया होता वो अपने आप इंस्टॉल हो गया था. फिर नमपाई के जो भी कोड्स होते हैं वो सब मैं इसके अंदर प्रोग्राम में यूज कर सकता था, बट ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है. तो इसमें से बहुत सारे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होते हैं और कुछ कुछ इंस्टॉल नहीं है, तो आप उसको इसके अंदर इंस्टॉल यहाँ इसके थ्रू कर सकते हो. तो कहने का मतलब ये बहुत सारे ऐसे हैं जो कि लाइब्रेरीज है जो कि ये सपोर्ट करते हैं, और जिसके कारण हम इसको बहुत सारे एप्लीकेशंस में यूज करते हैं पाइथन. ठीक है? आप उस लाइब्रेरी को इंस्टॉल करो और उसको आप उस एप्लीकेशन के लिए यूज करो. ठीक है? सो पाइथन हैज लार्ज एंड ब्रॉड लाइब्रेरी एंड प्रोवाइड्स रिच सेट ऑफ मॉड्यूल एंड फंक्शंस फॉर रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट. देन जीयूआई प्रोग्रामिंग सपोर्ट. तो पाइथन जो होता है वो जीयूआई भी सपोर्ट करता है, मींस ग्राफिकल यूजर इंटरफेसेस कैन बी डेवलप्ड यूजिंग पाइथन. ग्राफिकल यूजर इंटरफेसेस क्या है? सपोज मैंने एक प्रोग्राम क्रिएट किया छोटा सा, अभी मैं इसको सेव कर रहा हूँ, मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको मालूम भी होगा, नहीं भी मालूम है तो मालूम पड़ जाएगा आपको. तो एक जो ये विंडो क्रिएट हुई है, ये विंडो के अंदर क्या क्या फीचर्स है, तो एक स्लाइडर है यहाँ पे, आपको जिस जहाँ पे जाना है. सपोज मुझे डेस्कटॉप पे सेव करना है, मैं डेस्कटॉप पे क्लिक करूंगा और इस फाइल को सेव कर लूंगा. तो ये कैसे पॉसिबल हुआ? इस स्लाइडर के थ्रू पॉसिबल हुआ.
दूसरा आपको पाइथन फाइल है, यहाँ पे तो फिलहाल एक ही आ रहा है, लेकिन अगर आपको उसको टेक्स्ट फाइल की तरह सेव करना है या ऑल फाइल में करना है तो आप कर सकते हो। बाद में यहाँ पे आप इसको फाइल नेम दे सकते हो, इसके अंदर आप उसको चाहो तो सेव कर सकते हो, चाहे तो आप कैंसिल कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारे जो फीचर्स दिख रहे हैं आपको, ये जो ऊपर एक विंडो क्रिएट हुआ है, इट इज नथिंग बट ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है। तो ऐसा टाइप का हम लोग विंडो जो है वो क्रिएट कर सकते हैं पाइथन के अंदर। सो दैट इज कॉल्ड एज ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। नेक्स्ट इज पाइथन एप्लीकेशंस। एक्चुअली देयर आर सो मेनी एप्लीकेशंस ऑफ पाइथन, बट आई हैव लिस्टेड ओनली 4 एप्लीकेशंस ओवर हियर। Python is known for its general purpose nature that makes it capable in almost each domain of software development. Here we are specifying applications area where Python can be applied. कौन कौन से areas है? एक web application, मतलब हम लोग वेबसाइट डिजाइन कर सकते हैं Python को यूज करके। बाद में आप डेस्कटॉप GUI application, means एक graphical user interfacing का कोई भी application create कर सकते हो। आप software design कर सकते हो, कोई साइंटिफिक या न्यूमरिक एप्लीकेशंस जैसे कि कैलकुलेटर है, ऐसा कुछ भी आप डिजाइन कर सकते हो इसके थ्रू, पाइथन के थ्रू, ठीक है। और ये सब पॉसिबल क्यों है? क्योंकि जो लाइब्रेरी ये सपोर्ट करता है, पैकेजेस सपोर्ट करता है, उसके कारण। बिजनेस एप्लीकेशन, मतलब अगर आपको ERP डिजाइन करनी है, कोई ई कॉमर्स एप्लीकेशन सिस्टम डिजाइन करना है, ई कॉमर्स मतलब कोई एक Amazon जैसा कुछ डिजाइन करना है आपको, या समथिंग लाइक दैट। ERP तो आप लोग यूज करते होंगे, जो आप लोग स्टूडेंट हो, आपके अटेंडेंस मॉनिटरिंग के लिए, या कभी आपको कुछ बोनाफाइड सर्टिफिकेट चाहिए उस पर अप्लाई करने के लिए, तो उस टाइप का जो सिस्टम है वो भी आप पाइथन के थ्रू पॉसिबल है डिजाइन करने को। दिस इज इम्पोर्टेंट, वेरियस IDE फॉर पाइथन, मतलब आप पाइथन को कैसे, पाइथन के कोड को किस किस पे रन कर सकते हो। IDE का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरमेंट, मतलब आप कोड जो रन करोगे उसके लिए आपको कोई कुछ तो चाहिए, आपको कोई एक सॉफ्टवेयर चाहिए, कोई एक समथिंग। तो वो कौन कौन से है पाइथन, तो पाइथन को आप पाइचार्म पे इम्प्लीमेंट कर सकते हो, थॉनी पे इम्प्लीमेंट कर सकते हो, थॉनी भी एक IDE है, एनाकोंडा है, ठीक है। और जब आप पाइथन इंस्टॉल करते हो तो बाई डिफॉल्ट उसके अंदर इनबिल्ट फंक्शन आता है IDLE करके, तो वो भी यूज करके आप उस पर कोड रन कर सकते हो। पहली चीज IDLE क्या है, तो हम लोग स्टार्टिंग जब पाइथन का करने वाले हैं तो मैं आपको कोड रन करके दिखाने वाला हूँ। मतलब क्या, प्रिंट का फंक्शन क्या होता है, लिस्ट क्या होता है, लिस्ट का कोड क्या है, लिस्ट रन करके दिखाऊंगा, टपल रन करके दिखाऊंगा। तो ऐसे छोटे छोटे करके n नंबर ऑफ कमांड्स रन करेंगे हम लोग। तो ये जो कमांड्स है मैं टर्मिनल विंडो पे रन करूंगा। टर्मिनल विंडो पे क्यों रन करूंगा, क्योंकि इसे सेव करने की जरूरत हमें नहीं है, ठीक है। खाली ये सपोज प्रिंट कमांड है, प्रिंट का क्या आउटपुट आता है वो देखने के लिए, और n नंबर ऑफ टाइम्स हम लोग करेंगे तो अपने आप आपको याद भी हो जाएगा। हाँ, जब हम लोग कुछ प्रोग्राम डिजाइन करने लगेंगे तब इन सभी कोड को हमें यूज करना पड़ेगा, तो उस प्रोग्राम को हमें सेव करने की जरूरत पड़ेगी, उसको डिलीट करने की जरूरत पड़ेगी, उसको एडिट करने की जरूरत पड़ेगी, कंपाइल करने की जरूरत पड़ेगी बार बार, जो भी है। तो उसके लिए फिर हमें ऐसा कुछ चाहिए जिसमें कि हम लोग उसको सेव कर सके, तो उसके लिए फिर हमें इस IDE की जरूरत पड़ती है। तो उसमें IDE जो होगा वो आप पाइचार्म यूज कर सकते हो, ये थॉनी यूज कर सकते हो, एनाकोंडा यूज कर सकते हो, और जो आपने पाइथन अभी मैं बताऊंगा आपको डाउनलोड करोगे वो भी है, उसके अंदर भी वो फीचर है कि आप टर्मिनल विंडो के थ्रू ही नहीं, उसमें भी आप जाके एक है इसके थ्रू आप उसमें प्रोग्राम लिख के सेव भी कर सकते हो, ठीक है। अभी सबसे पहला चीज आपके माइंड में आता होगा, सर इसमें से कौन सा यूज करेंगे, करना चाहिए, कौन सा अच्छा है। तो इनिशियली जब ये IDE टूल डेवलप हो रहे थे उसमें से सबसे बेस्ट जो था वो पाइचार्म था। बट पाइचार्म का इश्यू क्या हो गया कि इनिशियली जब उन्होंने इन्वेंट किया, इसको पब्लिश किया, तो उन्होंने फ्री रखा उसको। बाद में उसका डिमांड जब बढ़ने लग गया तब उसको उन्होंने चार्ज करना स्टार्ट किया उसका। तो जब चार्ज करना स्टार्ट किया तो लोगों ने यूज करना बंद कर दिया। फिर उन्होंने कुछ साल पहले ही इसका फ्री कर दिया इसको। बट लोगों को अभी क्या हो गया, आदत दूसरे इसकी लग चुकी है, तो लोग जो है पाइचार्म को कम यूज करते हैं। बट आप पाइचार्म भी यूज करोगे तो भी कोई इश्यू नहीं है, हर एक का आउटपुट सेम ही रहने वाला है, चाहे आप पाइचार्म यूज करो, चाहे आप थॉनी यूज करो, चाहे आप एनाकोंडा यूज करो। ये आगे की बातें हैं, मतलब अभी ये 4-5 सेशन जो होगा 3-4 वीक के बाद हम लोग इसके ऊपर जाने वाले हैं, अभी नहीं जाएंगे हम लोग। हाँ, जहां तक सवाल है मैं क्या यूज करता हूँ, तो मैं थॉनी यूज करता हूँ। थॉनी क्यों यूज करता हूँ, एक लाइट वेट बोल रहा हूँ, मतलब इसकी मेमोरी जो है MB में है। लाइट वेट क्यों बताया मैंने, कि आपके पास एक बैग है, आप कॉलेज लेके जाते हो, उसमें आप 5 नोटबुक डालते हो, दिखने में अच्छा बैग है वो, लेकिन वो इतना हैवी होता है आपके इसके ऊपर कि आप
यू आर लाइक लिटिल बिट फेड अप एंड वही एक बैग वैसे ही है, लेकिन आप उसमें आप 10 नोटबुक भी डालते हो तो भी आपको हल्का हल्का लगता है, तो आप ऑब्वियसली वो हल्का वाला बैग ही प्रिफर करो। तो वैसे ही थॉनी के साथ भी है। थॉनी जो है, जैसे कि ये है, ये थॉनी है, तो इसका यहाँ पे आप कुछ भी लिखोगे तो आपको वो, जैसे कि मैंने कमांड लिखा प्रिंट हेलो विंडो हेलो वर्ल्ड, तो यहाँ पे इसको मैं hello.py से सेव कर दिया। अभी मैं रन करूंगा तो नीचे मुझे भी आउटपुट दिखाएगा। तो यहाँ पे देखो नीचे उसने आउटपुट दिखाया हेलो वर्ल्ड। सिंपल है, इधर रन करते हैं, इधर कोड लिखो, उसका आउटपुट चेक करो, जब आपका ये हो जाए तो उसको क्लियर कर दो। इट इज एज सिंपल एज दैट। आपको स्टॉप करना है, कोई कमांड, कोई अगर कंटिन्यूस रन हो रहा है लूप के अंदर, तो यहाँ से स्टॉप डाल के आप स्टॉप भी कर सकते हो उसको। और MB में है इसका, तो ज्यादा इसको ये भी नहीं, तुरंत ही डाउनलोड भी हो जाएगा और ज्यादा मेमोरी भी नहीं ये ऑक्यूपाई करता है। सो दैट्स व्हाई मैंने जितने भी प्रोग्रामिंग इसमें की हुई है वो थॉनी में की हुई है। हाँ, एनाकोंडा भी मैंने यूज किया है, थोड़ा सा नमपाई के लिए यूज किया है एनाकोंडा। तो इस वजह से ये आगे आने वाला है। तो फिलहाल तो जो आज हम लोगों ने देखा, अभी जो फिलहाल बेसिक देख रहे हैं अभी, तो उसमें हम लोग देखा पाइथन क्या होता है। ये जो पाइथन था वो 20 फरवरी 1991 में रिलीज हुआ फर्स्ट, और जिसने रिलीज किया उसका नाम था गुडो वैन रसम नीदरलैंड में। इसके बहुत सारे फीचर्स है, लाइक इजी टू लर्न है, यूज है, इट इज एन इंटरप्रेटेड लैंग्वेज, हाई लेवल लैंग्वेज, स्टैंडर्ड लाइब्रेरी, फ्री एंड ओपन सोर्स, GUI प्रोग्रामिंग सपोर्ट एंड वेरियस एप्लीकेशंस, लाइक वेब डिजाइनिंग के लिए यूज करते हैं, GUI क्रिएशन के लिए यूज करते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, बिजनेस एप्लीकेशंस के लिए यूज करते हैं। और जो बहुत सारे IDE है जो कि पाइथन सपोर्ट करता है, जिसपे कि हम लोग उसके कोड को रन कर सकते हैं या प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, उसमें PyCharm आता है, थॉनी आता है, एनाकोंडा आता है, इसके अलावा बहुत सारे होंगे और है भी, ठीक है। सो दीज आर द बेसिक अबाउट पाइथन। Let's move toward task sheet 1, which is very small. Introduction to Python. Am I going fast? No, sir. Okay, fine. So, Python ko install kaise karna hai? Simple hai. Kuch bhi nahi hai iske andar. Dekho, Google mein jana hai. पाइथन डाउनलोड करना है, डाउनलोड पाइथन आ गया, यहाँ पे डाउनलोड पाइथन है, इस पर आप क्लिक करोगे। मैं आपके बताने से पहले मैं कर रहा था, तो यहाँ पे इधर डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा इसका। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल था तो उसने वहीं से डायरेक्टली ले लिया उसने, ठीक है। बाद में आप इस पर जाओ, मेरे अंदर ऑलरेडी मेरे लैपटॉप में इंस्टॉल्ड है, और आप उसको इसमें अपग्रेड मांग रहा है, तो अगर मैं री इंस्टॉल अनस्टॉल करूंगा तो वो फिर वापस से प्रोसेस स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो आप उसको करते जाओ आगे, नेक्स्ट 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 आपके इसमें आएगा, इजिली इंस्टॉल हो जाता है, ठीक है। आप आज क्या करना है, आपने आप आज जाके आप इंस्टॉल करो इसको। अगर कुछ इशू आता है इंस्टॉल करने में तो मुझे व्हाट्सएप पे कर देना, तो मैं क्या करूंगा, मैं अपने सिस्टम में अनइंस्टॉल करके रखूंगा और कल आपके सामने मैं इसको इंस्टॉल करूंगा, ठीक है। अगर आपके मैसेजेस नहीं आते हैं तो मैं ऐसा समझूंगा कि आपका इंस्टॉल हो गया है, क्योंकि उसको अनइंस्टॉल करने में भी मुझे टाइम जा सकता है या बहुत सारे इश्यूज आ सकते हैं, तो इसीलिए अगर आप मुझे पहले बता कर रखोगे तो मैं पूरा दिन में वो करके रखूंगा, ताकि आपके टाइम में आपका टाइम जाएगा नहीं उसमें खाली। सो डायरेक्टली हम लोग आपके टाइम में उसको इंस्टॉल करके मैं सेशन में इंस्टॉल करके दिखाऊंगा आपको मैं, ठीक है। एक बार जब पाइथन इंस्टॉल हो गया फिर क्या करना है, तो जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे पाइथन सर्च करूंगा मैं, पाइथन आ गया। मेरा जो सिस्टम है वो 64 बिट का है, आपके भी सिस्टम भी आई होप 64 का ही होना चाहिए। ये देखो सिस्टम टाइप 64 बिट। अगर किसी का 32 बिट होता है तो आप लोग वहां पे पाइथन 32 बिट डाउनलोड ऐसा करके लिखो, वहां पे
वो आ जाएगा फिर। ठीक है, तो ये पता कैसे चलता है कि 64 बिट है कि हमारा सिस्टम 32 बिट है, पीसी या लैपटॉप का सिस्टम? तो कुछ नहीं करना है, माई पीसी जो होता है, माई कंप्यूटर या माई पीसी, उसमें जाना है, राइट क्लिक करना है उसके ऊपर। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज में जाना है, और प्रॉपर्टीज में आपको सिस्टम टाइप में वो दिख जाएगा 64 बिट। ठीक है, फिर से बता रहा हूँ, माई कंप्यूटर होगा या जो भी है, जैसे मेरे इसमें दिस पीसी करके दिखा रहे हैं, उसमें मैंने राइट क्लिक किया। राइट क्लिक में करने के बाद प्रॉपर्टीज में मैं गया, प्रॉपर्टीज में जाके मुझे वो दिख जाता है 64 बिट। ठीक है, तो ये एक चीज है। अभी जब मैंने पाइथन वहां से लिया, क्या किया मैंने, आई सर्च फॉर पाइथन फॉर डेस्कटॉप इटसेल्फ, क्लिक किया मैंने। ठीक है, अभी ये टर्मिनल विंडो है, टर्मिनल विंडो मतलब इस पे मैं एक एक लाइन करके टाइप करूंगा और उसका आउटपुट चेक करता जाऊंगा। ठीक है, सो हमारा जो टास्क शीट वन था वो क्या था कि इंस्टॉल पाइथन, नाउ यू कैन टाइप एंड रन योर कोड फ्रॉम टर्मिनल विंडो और कमांड प्रॉम्प्ट, बट इट्स वेरी टीडियस, हेंस वी गो विद सम काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर और आईडी व्हिच इज कॉल्ड एज थॉनी। मैं थॉनी यूज करता हूँ इसलिए थॉनी लिखा हुआ है यहाँ पे। और ये जो है पाइथन, ये विंडोज को भी सपोर्ट करता है, लिनक्स को भी सपोर्ट करता है, तो आप लिनक्स के लिए भी कर सकते हो डाउनलोड। उसमें खाली क्या करना है, पाइथन लिनक्स डाउनलोड ऐसा करके करोगे तो वो लिनक्स के लिए आ जाएगा। ठीक है, तो जैसे कि मैंने अभी आपको देखा, ये लिखा हुआ है यहाँ पे आया मेरा, ये विंडो दिख रहा है आपको पाइथन का, टर्मिनल विंडो दिख रहा है? यस सर। अभी देखो मैं एक छोटा सा कमांड लिख के दिखाता हूँ, प्रिंट प्रिंट हेलो वर्ल्ड, हेलो वर्ल्ड, एंटर किया, हेलो वर्ल्ड आ गया। प्रिंट ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज, बाद में डबल इन्वर्टेड कॉमा में हेलो वर्ल्ड, एंटर किया तो हेलो वर्ल्ड आ गया। ठीक है, तो छोटा सा एक लाइन था एक कोड का। या दूसरा ऑप्शन है कि आप कोई भी एक आईडी इंस्टॉल कर लो, एनाकोंडा हो गया, थॉनी हो गया, कोई भी। फिलहाल आप पाइथन पे ही काम करो क्योंकि मजा आता है इसके ऊपर, एक एक कोड जो होता है हम लोग एग्जीक्यूट करते हैं तो सीखने को बहुत कुछ मिलता है इसमें। Let's move to task number two. Task number two is Python programming variables. So Python के variables क्या है? Unlike other programming languages, Python has no command for declaring a variable. A variable is created the moment you first assign a value to it. मतलब जैसे हम लोग कोई वैल्यू किसी वेरिएबल को असाइन करते हैं, बाय डिफॉल्ट वो वेरिएबल क्रिएट या उसका डेटा टाइप क्रिएट हो जाता है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में बताया हुआ है, x इज इक्वल टू 5, y इज इक्वल टू डबल इन्वर्टेड कॉमा में अमर। ठीक है, अमर की जगह पे मैं दूसरा नाम डाल देता हूँ, सुमित। ठीक है, प्रिंट x प्रिंट y, क्या है ये देखते हैं हम लोग। ठीक है, तो सपोज मैंने एक वेरिएबल लिया x इज इक्वल टू 5, दूसरा लिया y इज इक्वल टू सुमित, एंटर किया, मुझे x की वैल्यू देखनी है क्या लिया है उसने, x क्या लिया उसने, 5 लिया, y क्या लिया, सुमित लिया। ठीक है, तो बाय डिफॉल्ट मतलब कुछ उसमें आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप उसको नाम दो एक और वो वेरिएबल क्रिएट हो जाता है, कुछ हाईफाई नहीं है उसके अंदर, कुछ भी ऐसा रॉकेट साइंस कुछ नहीं है उसमें। ठीक है, हाँ, बट ये वेरिएबल के नाम देने के तरीके हैं वो हम लोग अभी देखने वाले हैं। ठीक है, वेरिएबल्स डू नॉट नीड टू बी डिक्लेयर्ड विद एनी पर्टिकुलर टाइप एंड कैन इवन चेंज टाइप आफ्टर दे हैव बीन सेट। मतलब वेरिएबल को डिक्लेयर करने से पहले उसका टाइप बताना जरूरी नहीं है उसमें, मतलब int x is equal to 5 ऐसा लिखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, बाय डिफॉल्ट आपने x equal to 5 लिया तो समझ में आता है कि x is an integer। ठीक है, और ये हम लोग चेंज भी कर सकते हैं, मतलब पहले अगर मैंने सपोज x is equal to 4 लिया, तो बाद में मैंने x is equal to से कोई नाम लिया प्रिया, तो अगर मैं प्रिंट x करूंगा तो जो बाद में मैंने लिया हुआ है वो बाय डिफॉल्ट वो x की वैल्यू कंसिडर करेगा। करके देखते हैं हम लोग, मैंने x इज इक्वल टू 4 लिया, x इज इक्वल टू प्रिया लिया, प्रिंट x, तो क्या आएगा,
फोर आएगा कि प्रिया आएगा? प्रिया जो, तो इस वजह से हमने चेंज कर दिया था, x equal to 4 था, by default जब मैंने x को नया वैल्यू दिया तो उसने नया वैल्यू by default ले लिया उसने, ठीक है? So variable do not need to be declared with any particular type. हमने कुछ int x लिखा नहीं लिखा है, and can even change type after they have been set. मतलब क्या, पहले वो integer था, बाद में string हो गया, है ना? Next is variable names. मतलब जैसे कि मैंने कोई एक variable लिया x, इसको उसमें क्या कोई भी मैं वैल्यू स्टोर कर रहा हूँ, 5 स्टोर कर रहा हूँ, 4 स्टोर कर रहा हूँ, वैसे ही मैंने एक प्रिया नाम को स्टोर करने के लिए एक वेरिएबल लिया y, तो हम लोग ये x y ही ले सकते हैं या कोई और भी ले सकते हैं कुछ, या किस वजह से वेरिएबल को नाम दे सकते हैं हम लोग पाइथन में? तो उसे कुछ रूल्स है क्या? हाँ, छोटे मोटे रूल्स है. क्या है वो? द वेरिएबल कैन हैव अ शॉर्ट नेम लाइक x एंड y और अ मोर डिस्क्रिप्टिव नेम लाइक एज, नेम, टोटल अंडरस्कोर वॉल्यूम, लाइक दिस, ठीक है? सो रूल्स फॉर पाइथन वेरिएबल्स. रूल्स क्या है पाइथन वेरिएबल्स के? अ वेरिएबल नेम मस्ट स्टार्ट विद अ लेटर और अंडरस्कोर कैरेक्टर. मतलब कुछ भी आप वेरिएबल नाम दो, या तो वो लेटर से स्टार्ट होगा कुछ, या तो अंडरस्कोर से स्टार्ट होगा. वेरिएबल नेम कैन नॉट स्टार्ट विद अ नंबर. अगर मैंने 1 टोटल डाला ऐसा नहीं चलेगा, 2 टोटल डाला ऐसा नहीं चलेगा, नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते. अ वेरिएबल नेम कैन ओनली कंटेन अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स एंड अंडरस्कोर. मतलब अगर कोई वेरिएबल को मैं नाम दे रहा हूँ तो उसमें मैं ए टू जेड ऐसा कुछ यूज कर सकता हूँ, स्मॉल में या कैप्स में यूज कर सकता हूँ, 0 to 9 नंबर कोई भी यूज कर सकता हूँ, एंड अंडरस्कोर यूज कर सकता हूँ. वेरिएबल नेम्स आर केस सेंसिटिव. वेरिएबल नेम्स आर केस सेंसिटिव मतलब मैंने अगर एक वेरिएबल लिया एज स्मॉल, और एक लिया मैंने उसमें एक ए कैपिटल कर दिया, एक ए, तो अलग अलग हो जाएंगे दोनों, सेम नहीं है. या अगर मैंने तीनों को कैपिटल कर दिया ए जी ई, तो ये तीनों अलग अलग वेरिएबल्स हैं, ठीक है? सो वेरिएबल्स आर केस सेंसिटिव. सो याद रखना, पाइथन में जो वेरिएबल्स होते हैं वो केस सेंसिटिव होते हैं, ठीक है? तो हम लोग इतने सारे प्रोग्राम्स करने वाले हैं कि आपको अपने आप ये याद हो जाएंगे. हाँ, कंफ्यूजन कब होता है कि अगर आप कोई दूसरा भी लैंग्वेज सीख रहे हो, सी हो गया, सी प्लस प्लस हो गया, या कोई और जावा हो गया, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन आता है. जैसे कि मैंने वेबसाइट के लिए HTML CSS करता था मैं, तो उसमें जो कमेंट जो लिखते हैं हम लोग वो अलग रहते हैं. उसमें भी HTML में अलग कमेंट के वे है, CSS में अलग है, JavaScript में अलग है, और Python में अलग है, तो उसी वजह से कंफ्यूजन आता है. तो थोड़ा बहुत वो कंफ्यूजन हो सकता है, अदरवाइज इजी है. आउटपुट वेरिएबल्स. Python प्रिंट स्टेटमेंट इज ऑफन यूज्ड टू आउटपुट वेरिएबल्स. मतलब हम लोग प्रिंट को यूज करते हैं ताकि किसी भी वेरिएबल का आउटपुट शो करने के लिए, ठीक है? जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मैंने x को एक वैल्यू दिया 4, या x को मैंने एक डिक्लेयर असाइन किया प्रिया, मैंने उसको आउटपुट चेक करने के लिए क्या कमांड दिया? प्रिंट x. तो प्रिंट x दिया तो उसने आउटपुट शो किया. तो वही बता रहा है यहाँ पे आउटपुट वेरिएबल के लिए, द पाइथन प्रिंट स्टेटमेंट इज ऑफन यूज टू आउटपुट वेरिएबल्स, ठीक है? अभी नेक्स्ट क्या है? टू कंबाइन बोथ टेक्स्ट एंड अ वेरिएबल पाइथन यूजेस प्लस कैरेक्टर. टू कंबाइन बोथ टेक्स्ट एंड अ वेरिएबल. टू कंबाइन बोथ अ टेक्स्ट एंड वेरिएबल पाइथन यूजेस प्लस कैरेक्टर. देखते हैं हम लोग. अभी देखो क्या किया है यहाँ पे. एक्स को एक असाइन किया है इंटरेस्टिंग स्ट्रिंग, असाइन किया इंटरेस्टिंग, और बाद में मुझे ऐसा कुछ टाइप करना है. तो पाइथन इज इंटरेस्टिंग, तो हम क्या कर सकते हैं, कंबाइन कर सकते हैं कि प्रिंट के अंदर ही मैंने क्या लिखा हुआ है, पाइथन इज और प्लस दे के एक्स. एक्स क्या है हमारा, उसके अंदर जो वैल्यू मैंने डाली हुई है वो. तो करके देखते हैं इसको हम लोग. तो क्या है, एक्स एक वेरिएबल है, उसके अंदर मैंने क्या डाला, आई एन टी ई आर ई एस टी आई एन जी, इंटरेस्टिंग, ठीक है? अभी मैं क्या लिखता हूँ, प्रिंट.
पाइथन इज प्लस एक्स, पाइथन इज इंटरेस्टिंग, बट इज और इंटरेस्टिंग जो है वो कंबाइन होके आ रहा है, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं? तो उसके लिए एक ऑप्शन ऐसा है कि इसके बाद एक स्पेस छोड़ दो, इसके बाद एक स्पेस छोड़ दो और फिर हम लोग ये डाल के देखते हैं, नहीं हो रहा है, ठीक है, क्या करेंगे? इंटरेस्टिंग के बाद तो हम लोगों ने छोड़ा ही, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है, पाइथन इज, यहाँ पे एक छोड़ के देखते हैं हम लोग, गैप अभी आ रहा है, तो मैंने क्या किया था, इंटरेस्टिंग में भी गैप छोड़ा और पाइथन के बाद, पाइथन इज के बाद भी गैप छोड़ा है, तो मैं क्या करता हूँ, इंटरेस्टिंग वाला जो है उसका स्पेस जो होता है वो हटा लेता हूँ मैं, ठीक है, अभी देखते हैं क्या होता है। हाँ, तो यहाँ पे जब हम लोगों ने स्पेस छोड़ा, क्योंकि इंटरेस्टिंग तो बाद में है ना, तो वहां पे स्पेस छोड़ने का मतलब नहीं है। हाँ, ये कर सकते हैं हम लोग एक काम, पाइथन इज, सेकेंड ना, यहाँ पे स्पेस छोड़ने का मतलब नहीं, क्योंकि ये लास्ट हमारा वर्ड है, यहाँ पे छोड़ के देखते हैं हम लोग, इससे कुछ फर्क पड़ रहा है क्या? यहाँ पे किया, होता है, मतलब आप चाहे तो यहाँ पे स्पेस छोड़ दो स्टार्टिंग में, यहाँ पे पाइथन इज के बाद स्पेस छोड़ दो, तो ऐसा आ रहा है। कहने का मतलब ये था कि हमारा ये जो कोड है, मतलब एक्स को एक वेरिएबल है, उसको इंटरेस्टिंग करके स्ट्रिंग असाइन किया, और बाद में मैंने क्या लिखा, प्रिंट के अंदर पाइथन इज लिखा, ये एक स्ट्रिंग है, और उसको कंबाइन करने के लिए मैंने प्लस डाल के एक्स लिखा, तो दो स्ट्रिंग ऐसे आपस में कंबाइन कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। यू कैन ऑल्सो यूज प्लस कैरेक्टर टू एड अ वेरिएबल टू अनदर वेरिएबल, ठीक है। तो कैसे, क्या, जैसे कि एक्स क्या है, पाइथन इज, और वाई क्या है, इंटरेस्ट, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ जेड इज इक्वल टू एक्स प्लस वाई प्रिंट जेड, तो भी हमें सेम आउटपुट देंगे, देख करके देखते हैं हम लोग। तो एक्स इज इक्वल टू, पाइथन इज, वाई इज इक्वल टू, इंटरेस्टिंग, ठीक है, जेड इज इक्वल टू एक्स प्लस वाई प्रिंट, पाइथन इज इंटरेस्टिंग, इधर भी एक गैप हो गया, स्पेस हो गया, इधर भी स्पेस हो गया, इसलिए ज्यादा स्पेस दे रहा है, ठीक है। तो इस वजह से आप डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हो आप, या ऐसे भी लिख सकते हो, दोनों में से जैसा भी है। फॉर नंबर्स द प्लस कैरेक्टर वर्क्स एज मैथमेटिकल ऑपरेटर, नंबर्स के लिए प्लस कैरेक्टर जो है वो मैथमेटिकल ऑपरेटर की तरह काम करता है। कैसे, क्या, x इज इक्वल टू 50, y इज इक्वल टू 10, प्रिंट x प्लस y, या आप ऐसे लिख लो z इज इक्वल टू x माइनस y, क्या होगा, 40 आंसर आना चाहिए, प्रिंट z, तो 40। ये जो मैं समझा रहा हूं अभी तक किस किस को समझ में आ रहा है, प्लीज रिप्लाई करो मुझे। ऐसा समझ, हाउ मेनी ऑफ यू आर गेटिंग इट? यस सर, समझ में आ रहा है। अक्षय, गौरी, प्रीति, करण, क्लियर, श्रद्धा, ओके, राशिका, नहीं जो चैट पे रिप्लाई कर रहे हैं उनका, साहिल तंबोली, आर यू देयर? यस सर, क्लियर, नहीं, आर यू देयर? यस सर, समझ में आ रहा है? हाँ सर, ओके, फाइन। तो हम लोग टर्मिनल विंडो पे
पाइथन के कोड्स को रन कर रहे हैं। ये जो है ये मैं क्या करने वाला हूँ गूगल क्लासरूम में, अभी आपके सेशन एंड होने पे मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। फिर क्या करेंगे हम लोग, तो आप वहां से जाके आज रात में आप इसको पाइथन डाउनलोड करो और कल पूरे दिन भर में ये जो शीट है उसको आप लोग सॉल्व करो तो आपको आ जाएगा। अभी एक लास्ट का बचा हुआ है वो ये है कि अगर एक स्ट्रिंग एंड नंबर को कंबाइन करना है तो कैसे करेंगे, जैसे कि x इज इक्वल टू 50 है एंड y इज इक्वल टू अमर ऐसा एक नाम है, तो उसको हम लोग कैसे करेंगे, या इसको नाम चेंज कर देता हूं मैं सुमित, ठीक है। तो ये नंबर है और ये स्ट्रिंग हो गया, तो कैसे कंबाइन करेंगे, जो हमारा लॉजिक काम करता है वो हम लोग करके देखेंगे। x इज इक्वल टू 50 डाला, y इज इक्वल टू सुमित डाला, प्रिंट x प्लस y, ऊप्स, मतलब दोनों को हम लोग ये इंटीजर और स्ट्रिंग को एक साथ हम लोग ऐसे कॉन्कैटिनेट नहीं कर सकते। 50 प्लस 50 चलता था, यहाँ पे हम लोग लिख देते हैंडसम एंड यहाँ पे सुमित था तो भी चलता था, हैंडसम सुमित आता था वो, बट इस वजह से नहीं आएगा। तो क्या करना पड़ेगा कि हमें क्या करना है, हमें चाहिए कि 50 सुमित ऐसा आना चाहिए। तो 50 सुमित आना चाहिए मतलब मैं सिस्टम को क्या करूंगा, मैं उल्लू बनाऊंगा, मतलब मैं बोलूंगा कि 50 जो है वो स्ट्रिंग है, ठीक है। तो कैसे बताऊंगा मैं उसको, तो प्रिंट एस पी आर एक्स, इस केस में मुझे उसको बताना पड़ेगा। तो वो क्या करेगा, उसको 50 से कुछ मतलब नहीं है, 50 नंबर है कि नहीं, उसको ये है कि x में जो भी स्टोर हो रहा है वो एक स्ट्रिंग हो गया है अभी, ठीक है। स्ट्रिंग मतलब मैंने अगर टेक्फिनिक्स 2 लिखा तो टेक्फिनिक्स 2 इज अ स्ट्रिंग, स्ट्रिंग इज अ सेट ऑफ कैरेक्टर्स उसमें, तो इस वजह से स्ट्रिंग x मैंने बताया उसको प्लस y। अभी क्या होगा, 50 सुमित आ गया, आर यू गेटिंग दिस? यस सर, यस सर। इसमें से आप उसको बता सकते हो कि वो स्ट्रिंग है, तो उसमें से वो आ जाएगा। तो ये जो था आपका ये टास्क शीट 2 है। ठीक है, तो अभी आपने करना क्या है, इसको इंस्टॉल करो और ये जो टास्क शीट है उसको रन करो, ठीक है। लेट मी ओपन विद टास्क नंबर, टास्क शीट नंबर 3 एंड वी विल सी, आई विल सी इफ वी कैन रन वन और टू कोड्स ऑफ दैट, 5-10 मिनट वो भी रन करके देख लेते हैं और फिर वी विल लीव। आज फर्स्ट डे है तो ज्यादा नहीं होना चाहिए, विल डू वन थिंग फॉर टुडे, वी विल कीप अप टू दिस। आप इंस्टॉल करो, इसको रन करो, ठीक है। आप, मेरा मेन इंटेंशन है कि आप इस प्लेटफॉर्म पे स्टार्टिंग में थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाओ। कंफर्टेबल हो गए, टुमारो वी विल मीट अगेन एट सेम टाइम 8 PM, यस एंड ओके सर। देन वी विल सी टास्क नंबर, टास्क शीट नंबर 3, टास्क शीट नंबर 4 एंड इफ टाइम परमिट्स टास्क शीट नंबर 5 आल्सो। Initial few sessions we will take for 45 minutes or whatever, 1 hour, it's okay. And as we'll move ahead, आप लोग ये practice थोड़ा बहुत start करोगे और comfortable होते जाओगे, then we will extend the timing also. ठीक है, एक बार जब हम लोग programming start करेंगे तो 2 घंटे कैसे निकल जाएंगे मालूम।